रीसीज कप वर्सेस हमारा नया फीस्टेबल्स पीनट बटर कप। देखते हैं गॉर्डन रैमसी को कौन सा पसंद आता है। अपनी आंखें बंद रखना, मैं इन्हें मिक्स कर रहा हूँ। ठीक है, हाथ आगे करके एक उठा लीजिए। दोस्तों लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। ये से सूंघ रहे हैं। इसका स्वाद अच्छा है, काफी स्मूथ है। और अब दूसरा ट्राई करिए। ये रफ है। ये पीनट बटर जैसा बिल्कुल टेस्ट नहीं कर रहा है। इसका टेस्ट काफी ड्राई है और चॉकलेट का टेस्ट भी नहीं आ रहा है। मैं इन दोनों में से चुनना चाहूंगा ये पहला वाला। वाह, क्या बात है।